ओए ओए ऐसा कि यार मुझे पीसी का कोई हाय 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 कैसे है ये मेरी तकरीबन 3-4 महीनों की बस आप ऐसा ना करें, ये हैवी होता जा तार वार तो नहीं है। हम लोग जी। तो क्या हाल है? तो भी सीन ऐसा है कि यहाँ पे थोड़ा बहुत काम है। मैं और अदनान भाई जा रहे हैं नाश्ता लेने, लियाकतपुर में है। वेलकम बैक हो गया टू दी व्लॉग। तो आज फिर चलते हैं यार, काफ़ी रश वगैरह है, शोर है यहाँ पे। अदनान भाई चलो यार नाश्ता करवा दो आज हमें। यहाँ पे ओए ओए तो भाई क्या हाल है? तो यार नाश्ता वगैरह कर लिया था, फिर असल में कॉलेज गए थे। कॉलेज के बाद एक दोस्त का घर है तो वहाँ के मैं सो गया था। तो अभी सीन ऐसा कि यार मुझे पीसी का कोई इतनी डिटेलिंग में कुछ खास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है कि क्या क्या उसमें डलता है। तो मेरा एक दोस्त है, बल्कि 2 दोस्त आ रहे हैं, तो उनके साथ जाना है एक पीसी शॉप पे। तो इंशाल्लाह जाके उसमें जो भी सिस्टम डलता है, जो भी देखते हैं इंशाल्लाह उसी में जाके तैयार करवाते हैं। भाई आ गए आदि भाई, तो ये मेरे सीनियर है। तो माशाल्लाह अभी हम जा रहे हैं, हमारा एक और दोस्त है शॉप पे जा रहे हैं, वहाँ जाके मिलते हैं। एक और दोस्त की वेटिंग हो रही है। हम फिलहाल पहुँच गए हैं शॉप पे, अभी आ गए हैं। आदि भाई भी बैठे हैं, तो पीसी वगैरह यहाँ पे इंशाल्लाह डील वगैरह करके तैयार करवाते हैं। ओके करें। हाय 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 कैसे है तो पीछे हमारा भी बिल्डअप हो गया, तो इंशाल्लाह आपको सीन दिखाते हैं। बहुत गेम खेली है यार आपके ये एहसान मैं कैसे उतारूंगा? पैसे देके आपका एहसान मैं कैसे उतारूंगा? मैंने कहा पैसे देके। कैप्चर है, कैप्चर है, रिकॉर्ड है, रिकॉर्ड है। यार आपने सिस्टम बड़े अच्छे रखे हैं। इंशाल्लाह वन डे इंशाल्लाह बहुत अच्छा सेटअप करवाना है आपसे। डाटा केबल भी नहीं गई, डाटा केबल भी हो गया। ये मेरी तकरीबन 3-4 महीनों की कमाई है, वो भी यूट्यूब की। ठीक है नहीं ये बस जुमेरात की जुमेरात लगाई हुई है मैंने इसमें। अभी LCD के चक्रों में घूम रहे हैं। बस आप ऐसा ना करें, ये हैवी होता जा रहा है यार। 1000 से कर लो। और कितने पैसे ओ अल्लाह अकबर अंकल, ये तो मैं बताऊं आपको, पता नहीं पैसे कैसे पैसे जमा किए। मेरे दोस्त ठहरे हैं सारे। अच्छा इनमें से एक बंदा भी बता दे मैंने कैसे पैसे पकड़े हैं, आपको पता लग जाएगा। नहीं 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 अभी यूट्यूब से जमा किए, यूट्यूब से। तो वास्ता यार शायद तू तो कोई डॉलर के पैसे हैं ये सारी वीडियोस है नीचे, एक बार कर लेना ठीक है। सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके अल्लाह हाफिज। ठीक है सब खैरियत है? और सुनाएं क्या हाल चाल है? माशाल्लाह ये कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं। चलो अभी असल में मुझे है जल्दी, आपके सामने सीन है, तो इंशाल्लाह मिलेंगे तसल्ली के साथ बैठ के बात करते हैं। ठीक है थैंक यू हो गया। ये असल में दोस्त हैं नहीं तो ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है ओके आ जाओ। ये दिखाई है मेरा बड़ा शौक है इसको खेलने का। आया कर खेल किसी बनवाना है मैंने। ये कितने का था आपने? और जो लर्निंग होती हुई तबाही किस्म की। वो जा रहे 4 बंदे। किसी पे खेलने का मजा अपना है। ओ भाई हैवी बंदा, ऐसा लगता है मैंने फुल फॉर्म में हूँ। मोबाइल बिक्री से ग्राफिक कार्ड लगवा ले, तेरी भी सही पे चलेगी बस। इंशाल्लाह बस ग्राफिक कार्ड भी लगा लेंगे। ठीक है अच्छा जब यूट्यूब की फर्स्ट सैलरी आएगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। शापर वगैरह उखाड़ के देखना है, कुछ नहीं कर शापर इसका सारा उखाड़ दे। कीप चेंजेस ये ठीक है। देखना होता है कहीं पे भी देख तार वार तो नहीं आ रही। ठीक जी माशाल्लाह काफ़ी मेहनत और दोस्तों की सपोर्ट के बाद तो हमने ये LCD भी कंसीडर कर ली है। ठीक है लेने वाले हैं, बल्कि ले लिए, लेने वाले क्या हैं। अभी हम इसको बॉक्स वगैरह में पैक करवा के लेके जाएंगे ताकि कोई और स्यापा ना हो। अच्छा जानी बहुत बहुत शुक्रिया तेरा। कोई बात थैंक यू यार शहजाद। बाय बाय। अब छोड़ के आ मुझे घर।